लंदन में डे आउट, टेस्ट रिपोर्ट्स आ चुके हैं और हमारी कैब भी आ चुकी है, तो फाइनली हम लोग बाहर जाने वाले हैं लंदन एक्सप्लोर करने। और मैंने आज थोड़े वेव्स रखे हैं, बीची वेव्स, जो कि कंप्लीट फेल है क्योंकि मैं नहा के निकली थी एंड माय हेयर वाज स्टिल फ्रिजी। सो नाउ अब वी गोना बोर्ड द कैब, वी गोना सिट इन द कैब एंड लेट्स सी ईएस हमें काले जा रहे हैं। बाय द वे, हाय ईएस। Hello, how are you? Welcome to London. Actually, you should welcome us. I'm here for 1 month. Yes. So finally, ES se hum log mile hain and we are super excited because koi mila nahi bahut dino baad. So let's go. To Covent Garden. Covent Garden. Okay. I'm really excited. Let's go. Sabke outfits main aapko dikhati hu. So dekho ye abhi iska outfit hai. Bahman. Ye Muhammad Ali. Ye Anam. And that's Eva. So now we are in the cab and we are towards Covent Garden. बाहर देख के इतना मजा आ रहा ना guys, all the architecture and everything, it looks so historic and so vintage. Yes, so we can see the London Eye from there. We are just hoping ki barish na ho because the weather is almost very gloomy and ek photo to aaj achhi. So we have finally come to a place where we can see good crowd and the busy street. So we have reached the Covent Street and you can see Christmas decor. Wow, so pretty. Thank you Mad. Wow, Starbucks. So this place is so pretty guys, I can't explain in words. You know, हम लोग जो मूवीज में देखते हैं हैरी पॉटर ये वो, यू नो यू कैन सी वही वाला वाइब है सब यहाँ पे एंड वाओ सो प्रिटी गाइस। एंड यहाँ पे बेस्ट चीज है कि क्रिसमस का डेकोर है हर जगह। मैं ज्यादा बात नहीं करना चाहती, आई जस्ट वॉन्ट टू शो यू गाइज सो दैट यू गाइज कैन ऑल्सो सी एंड एक्सपीरियंस लंदन विद मी। यस, गो टेक पिक्चर्स। या लेट्स Guys, so we are taking pictures and we'll be back, okay? Oh, Chanel and all, सारे amazing brands भी दिख रहे हैं मुझे, but अभी मैं shopping नहीं करूँगी, आज हम pictures खींचेंगे। सो फाइनली द टेलीफोन बूथ, द फेमस टेलीफोन बूथ ऑफ, सो वी आर एट दिस अमेजिंग प्लेस सेंट्रल एवेन्यू। आई कैन सी लॉट ऑफ क्रिसमस शॉपिंग गोइंग ऑन ओवर हियर। अभी तो मैं कुछ नहीं खरीदूंगी बिकॉज नो, आज सिर्फ एक्सपीरियंस करने वाले हम लोग कि क्या क्या होगा क्या नहीं होगा। टू द साउथ हॉल एंड लोअर फोर्टी। The biggest Christmas tree in London, Covent Garden में होता है ये tree, और यहाँ पे बहुत cute markets लगे हैं। There's this apple market जहाँ पे इमाद सेट के सब अपने घर से चीज़ें बना के like small business वाले हैं, तो मैं वहाँ पर भी जाने का try करूँगी। फिलहाल हम लोग देखते हैं और क्या है। So Anam, तू इसके साथ photo ले रही है? शायद। This is the biggest Christmas tree in London. What really? Yes. तो लेना चाहिए आई गेस। मुझे लगता है ग्लव्स लेना चाहिए पहले। गाइस हमने ग्लव्स पहन के नहीं आए क्योंकि हमें लगा इतनी ठंड नहीं होगी, बट आज कुछ ज्यादा ठंड है। हवा बहुत चल रही है।
So now, wow, this is so pretty. Everything over here is so pretty. This only this tourist guide can show you. Thank you, tourist guide. Oh, that's just my statue here. It's magical. So, hum yahan pe ek beautiful si street par hai. Actually, yahan pe sari hi streets bahut hi beautiful hai. Kya karte hain kuch samajh nahi aa raha. True that, and light जा रही है, so I don't think so आज कुछ बहुत wow content बन पाएगा, या तो हमें शायद रात में लेना पड़ेगा, है ना? Even at night time we can click pictures, you know जहाँ पे सब angels होते हैं वो वाला, वो Regent Street पर है, it's Regent Street, right? So we might go there, and अभी Aways का photo shoot चल रहा है, photographer Mohammed Ali के साथ. The cold never bothered me anyway. Wow. It's time to see what I can do. Test the limits and break through. No right, no wrong, no rules for me. I'm free. Oh, yeah, se padte hue. Let the storm rage on. I don't care what they're going to say. Turn away and slam the door. Can't hold it back anymore. तो हम ऐसी जगह पे आए जहाँ पे ऊपर ऊपर से आए तो नीचे नीचे फ़ोन रखना पड़ रहा है. मेरा आज वेवी बाल करने का अच्छा डे नहीं था बिकॉज वेदर इज़ रियली वेरी ह्यूमिड. ह्यूमिड नहीं मतलब, हाँ मेरा भी वही सीन है ना. ये रही मैं कैसी लग रही हूँ. हम दोनों के ब्लॉग में एक ही कंप्लेन है कि आज हेयर वॉश नहीं करना चाहिए था और आज थोड़ा रेनी इश है तो फिर हमारे बाल बिजी हो गए हैं बहुत ज़्यादा. तो यहाँ पे 3 बज चुके हैं एंड ऑलमोस्ट अंधेरा हो ही गया है. सो हम लोग सोचे कि पहले लंच कर लेते हैं बिकॉज वी आर वेरी हंग्री एंड सो भूख तो लगी है बहुत जोर की. तो हम लोग खाएंगे एंड मे बी आज थोड़ा लो लाइट पिक्चर्स खींचेंगे एंड डिफरेंट कंटेंट यू नो फ्लैश वाले फोटोज. लेस्टर स्क्वायर स्टेशन तो हम लोग अगर ब्रिक्सटन से पकड़ते तो यहाँ पे उतरते. सो फाइनली हमें एक जगह मिल चुकी है एंड हम यहाँ पे बैठे हैं. हमने मंगाया है शोरमा फलाफल नहीं क्या मंगाया शोरमा एंड सम सैंडविच काइंड ऑफ थिंग एंड मेरे बाल देखो ऐसा लग रहा है कहाँ से बट मैंने जानबूझ का किया ये. मैंने बीच वेव्स जैसे वेव्स होते हैं ना वो ट्राई किया बट बहुत ही ज़्यादा फ्रिजी हो गए बिकॉज आज ही बाल धोए थे. तो भूख लगी है कि नहीं तुझे. और आज अब सबका मूड थोड़ा ऑफ है क्योंकि पिक्चर्स अच्छे नहीं आ रहे एंड आज हम ऐसे ही निकले वैसे तो आज हम इतना तैयार भी नहीं हुए. We're gonna take you to a very nice place. Okay. It's only for Christmas. Ooh. We're gonna have a very good dessert over there. Finally, food is here. Yummy food actually थोड़ा ही आया है और आना है बाकी है. तो मैं अभी आप गार्लिक ब्रेड टेस्ट करने वाली हूँ देखते हैं कैसा है. This is yummy. And इसका salt वाला level अच्छा है. Yummy guys, BRB food. Now trying this sandwich kind of thing. Let's see कैसी है. Now guys, तो final dish आ चुकी है वो है shawarma and ये shawarma नहीं है. This is like London का shawarma. I'll show you with the back camera. One second. Shawarma देख कैसा इतना बड़ा jumbo shawarma है. और shawarma जैसा क्या? It's like huge. Burrito जैसा पता नहीं. But must have. I don't think so. खा पाएंगे. Parcel ले जाना पड़ेगा. नहीं मैं तो खाऊंगा मेरा पूरा खाऊंगा. मुझे खुद पे भरोसा नहीं है. आज फाइनली हम लोग एक्सपीरियंस कर रहे हैं मतलब ये जो लाइफ होती है ना कि लोग चल रहे हैं और यहाँ पे बहुत सारी चीजें हो रहा है एक साथ यू नो फेस्टिव सीजन. ओके नाउ टर्न द कैमरा दिस साइड यू विल एंजॉय क्रिसमस इन लेस्टर स्क्वायर. लेस्टर स्क्वायर सो वी आर लेस्टर स्क्वायर. डू यू नो द लंदन एक्सेंट. No, would you like to try? I know Adri accent. So, so this is such a beautiful place, guys. मुझे ऐसा लग रहा है. What is this? This is amazing. So funky, so different. Avis, मुझे वो भी दिलाएगा. मेरे सपनों की रानी कब आएगी तू?
लेट्स को पहले इमाद कुछ कर रहा है अनम को, तो उसका देख के फिर हम आते हैं। चुरोस वाओ, अरे वहां पे वो भी था मालूम, हॉट चॉकलेट है वहां पे, स्ट्रॉबेरीज एंड ऑल। बट आई वांटेड टू ब्रिंग योर फ्रेंड्स हियर। यस, बस बस एक ही एक ही एक ही इमान। तो चलो, वी आर गोइंग टू टेस्ट इट टुगेदर। कैन यू हु यार, तुम मेरे को बोल लेते ना साथ में हैं। चल तेरे लिए आ रहा हूं यहां, गो। 3 2 1 गो। बहुत गर्म है, बहुत गर्म है। कैसा है? तो अभी हम आ गए हैं मेरी फेवरेट प्लेस पर, कैंडी शॉप। इमान नोज दैट आई लव कैंडीज। यस आई डू, एंड आई वाज टीजिंग हर बिफोर शी कम्स टू लंदन। यस, सो माय फेवरेट वंस आर लाइक गमी बेयर्स। से हाय टू माय व्लॉग। हेलो, ओ थारु थारु Good to meet you. So Spider-Man के tickets check हो रही है कि है कि नहीं, hopefully 18 की है ना? 6 बजे मतलब, 6 बजे की। So, हमने स्पाइडरमैन के टिकट्स खरीद लिए हैं फाइनली। चाहिए तो नजदीक बैठना पड़ेगा, गोइंग टू द स्ट्रीट जिसके बारे में मैंने मतलब सब में ज्यादा सुना है, देखा है, एंड पर्सनली आई वॉन्टेड टू बी देयर। रीजेंट स्ट्रीट, एंड यू नो एंजल्स बने हुए हैं लाइक फेरी लाइट्स से, तो मुझे दिख रहा है सामने, एंड वो बहुत ज्यादा प्रिटी है। मैं वहाँ पहुँच के आपको दिखाऊंगी बिकॉज थोड़ा दूर है, एंड वी कैन सी इट। यस, वी कैन सी इट, एंड इट्स ब्यूटीफुल। छोटे बच्चे लोग, अरे किधर है ये लोग? पता नहीं किधर गए। व्लॉग बना रही थी गाइस, ये लोग पीछे से देखो आए नहीं, बस में बैठ के चले गए लगता है। So I'ma take your eyes to yeah. We can start. So, अभी हम थोड़ी सी शॉपिंग करने जा रहे हैं बिकॉज शॉपिंग इज इम्पोर्टेंट, एंड हमने ओवर कोट्स लाए हैं, बट अंदर के जो बेसिक्स है, पैंट्स है, वार्मर्स है, वो थोड़े यहाँ से खरीदे गए। बूट्स भी खरीदना मुझे बिकॉज लगेज फुल था, तो अब यहाँ से देखते हैं क्या मिलेगा हमें। बालों की तो फुल वाट लग चुकी है, टुडे वॉज अ वेरी बैड हेयर डे। वहाँ वो तो बीच में खड़े रह के फोटो खींचेंगे अभी से बीच में। आपको एक बात बताना चाहती हूँ गाइस, ओ नो बस आ रही थी वाजी में। लंदन एंड ऑल जो पहले नाम ड्रीम लगता था, ड्रीम, एंड अभी भी मुझे यकीन नहीं हो रहा दैट मैं लंदन में हूँ। बहुत ही मैजिकल जगह है ये, सब बसों के बीच में से। हाँ भाई, तो ये एंजल्स है यहाँ पे, दे आर सो प्रिटी, ओ माय गॉड, दिस स्ट्रीट इज सो ब्यूटीफुल गाइस। द कैमरा इज नॉट डूइंग एनी जस्टिस टू दिस व्यू, ओ माय गॉड। हम ट्राई करेंगे पिक्चर्स लेने के लिए, और ये यहाँ पे जो एंजल्स है ना, दे रिमाइंड मी ऑफ देयर वाज अ डिजिमोन, आई गेस एंजेलोमोन ऐसे कुछ नाम था। इफ यू गाइस एवर हैव वॉच्ड डिजिमोन, तुमने देखा है कभी डिजिमोन? अगर आप लोगों ने देखा डिजिमोन तो आपको पता ही होगा, फर्स्ट सीजन के लास्ट एपिसोड में वो इवॉल्व होता है, तो वो एंजल बनता है एंड सबको बचाता है। सो यस, एंजेलोमोन, एंजेलमोन, एंजेलमोन, समथिंग लाइक दैट, करेक्ट मी इन द कमेंट सेक्शन। 2021 और हर विंडो के ऊपर डेट्स लिखे हुए हैं। So that building we're going over there, so it has been made to look like a calendar, right? Yes. Wow. But 21 or tak ye kya? Ye 31 hai. Like mixed numbers. Acha, mixed numbers, okay. And on the edge it has the calendar 2021.
So this is the building with all the numbers. Can you guys see your birth date over here? If yes, comment section mein mujhe batao mera birth date. I am birth 23rd in the corner. Tumhari bhi light band hai. And by the way, मेरा 23rd 11 है, 23rd November और 23rd November लिखा है, उसके बाद में 7 और बोर्ड इन 37 वाओ इवन माइन मेरा 24 January है तो फर्स्ट जनवरी 24 या अभी इसको 16 March है, थर्ड नीचे है उसका अनम का बर्थ डेट ही नहीं है, मोहम्मद अली का बर्थ डेट है नीचे लिखा हुआ उधर. गाइज आप लोग को अपना बर्थ डेट दिख रहा है तो बताओ. 2021 इट इज. हैप्पी न्यू ईयर इन एडवांस. आई गेस यहाँ पे कैंडीज और वो सब मिलता है, स्वीट डिजर्ट्स ये सब मिलता है इसमें. आई गेस वाओ सो हम आए थे यहाँ पे देखने के लिए कि क्या चॉकलेट एंड ऑल मिलता है. बट तो नहीं देखे. बट व्हेनेवर आई एंटर अ परफ्यूम स्टोर आई एंड अप बाइंग अ बॉटल ऑफ परफ्यूम एंड दिस टाइम आई बॉट अ लॉन्ग ड्यू परफ्यूम जो मुझे काफी टाइम से खरीदना था, बकरात रूज 540. देयर इज अ मिस्ट्री अबाउट दिस परफ्यूम. मैंने इस परफ्यूम के बारे में इतना सुना है बट जब भी मैंने उसे ट्राई किया मुझे बहुत अच्छी नहीं लगी. सो पीपल टेल मी कि वो टाइम लगता है, लाइक उसके लेयर्स होते हैं उसके नोट्स के एंड देन यू स्टार्ट लाइकिंग इट एंड पीपल अराउंड यू दे विल लाइक यू. मैंने बोला ठीक है तो मैं हर बार इग्नोर करती थी, इस टाइम पता नहीं क्या हो गया मैं सीधा आई और खरीद लिया. एंड आई फील लंडन एंड यूरोप मतलब यूरोपियन कंट्रीज में ये सब क्योंकि फ्रेंच और इटालियन ऐसे सब होते ना ब्रांड, सो आई फील यहाँ पे थोड़ा सा सस्ता होता है ना. मैं दुबई में सेम मॉडल देखा था, इट वाज अराउंड 30-35 thousand, यहाँ पे मुझे 20,000 की मिली है, सो इट्स अ गुड डील. एंड बाद में मुझे पता चला कि इमाद हैड अ डिस्काउंट कूपन एट अनदर परफ्यूम स्टोर और मैंने जल्दी जल्दी में पे भी कर दिया. बट इट्स ऑल राइट, कुछ नहीं, कोई कोई चीजें जब दिल को अच्छी लगती है तो ले लेना चाहिए ऐसा मेरा मानना है. बट सेविंग्स के बाद ऐसे खर्च नहीं, इसके तरह मत बनो. बी लाइक जितने पैसे होते हैं उतना ही खर्च करता हूं, जीरो हो जाता हूं लेकिन और कर लेता हूं. यही नहीं चाहिए ना, सेविंग्स चाहिए ना. सेविंग होने के लिए उतने बड़े पैसे भी आने चाहिए ना. कुछ भी बोल रहा है गाइस, मारो इसको. इसने मुझे अब तक ये ले गिफ्ट. हैप्पी बर्थडे टू यू. गिफ्ट अभी तो लंदन आए, फर्स्ट डे बाहर है हमारा, क्या ही गिफ्ट दूं. सोना चाहिए ना, मुंबई में आ जाना चाहिए. मुंबई में मैंने मेरे लिए चीजें नहीं ली कुछ जैसे पेनमैन के आता फिर अच्छे से. अभी इसको क्या ही गिफ्ट दूं गाइस, कुछ तो दिला दूंगी इसको. आई गेस मैं इसको कुछ तो दिला दूंगी. क्या गिफ्ट दूं मैं इसको, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है. कुछ नहीं, क्या है मुझे पिंपल आ रहा है आंखों के पास. मुझे आउटफिट इतना अच्छा लगा है गाइस बट अनफॉर्चुनेटली पिक्चर्स में इसका डिटेलिंग नहीं दिख रहा है. रेनडियर थीम टैक्सी, क्यूट. सो परफ्यूम लेने के बाद वी एंटर्ड अ स्नीकर स्टोर और मैंने वहाँ से एक स्नीकर लिया एंड पेमेंट के टाइम अवेज ने बोला कि अवेज मुझे वो गिफ्ट कर रहा है, ऐसा क्यों. सो अवेज तुमने मुझे क्यों गिफ्ट दिया बताओ सबको. क्योंकि इतना प्यार तुमने. गाइस वो मुझे बोल रहा था कि तूने भी मेरे लिए गिफ्ट लाई, मैं भी तेरे लिए गिफ्ट लाना चाहता था इसीलिए अवेज ने ये दे दिया. नाउ शॉपिंग इज डन और एक दो दुकान जाने वाले हैं बिकॉज हमें कल के लिए कुछ कपड़े लेने थे तो अभी हम चेक करेंगे एंड उसके बाद हम कहाँ जा रहे हैं. उसके बाद हम लोग जा रहे हैं नो वे होम, उसके बाद हम लोग जाएंगे. यस एंड आज का दिन बहुत ही अनप्लान था, रैंडम था तो इसलिए कुछ भी प्लानिंग नहीं थी, ये भी नहीं था कि क्या वीडियो बनाएंगे क्या पिक्चर्स लेंगे. आपने अभी तक देख लिया होगा, हमने अब तक पोस्ट कर भी दिया होगा फीड पर. मैं इस जगह की जितनी तारीफ करूँ उतनी कम है गाइस, दिस प्लेस इज सो प्रिटी एंड इट्स अ वाइब. तो हम लोग M&M के एक स्टोर में है जहाँ पे वर्ल्ड लार्जेस्ट कैंडी वॉल है. आई डोंट नो कहाँ है बट जो भी है ये स्टोर बहुत ही बड़ा है. वी हैव लेगो वर्ल्ड. मैंने लेगो से बहुत खेला है बचपन में, लाइक बहुत ज़्यादा. सो अभी हम शॉपिंग करके इतनी सारी एक्चुअली बहुत ज़्यादा शॉपिंग करके अभी थक चुके हैं, पीठ टूट चुकी है, हाथ टूट चुके हैं और अभी हम मूवी का वेट कर रहे हैं. तो तब तक के लिए अभी एक घंटा कुछ है तो हम लोग है ना सोचे कुछ कॉफ़ी वॉफी पी लें सो दैट नींद ना आए क्योंकि जेट लैग की वजह से हमारी बॉडी लैग हो रही है और हमें जल्दी नींद आ रही है.
मैं स्पाइडरमैन में, मेरे को वैसे स्पाइडरमैन में नींद नहीं आएगी, मैं तो लाफा दूंगा अपने आप को। और बाल तो देखो लायन किंग बन चुकी हूँ मैं, कॉफी पी के भी सोने आई है। मैं भी देख ना लायन किंग बन चुकी हूँ सिम्बा। सो फाइनली स्पाइडरमैन का टाइम हो चुका है। हम तीनों का ब्लॉग थोड़ा सिमिलर ही लगेगा बट नहीं अलग है अपने हिसाब से। किसका लेट आएगा? मेरा तो थोड़ा लेट लगेगा क्योंकि यस के बात करने के तरीके अलग हो गए। सो फाइनली हम लोग थिएटर में हैं, लंदन के थिएटर में, थिएटर नहीं सिनेमा। सो लंदन में सिनेमा कहा जाता है, थिएटर आर्ट्स और प्लेस के लिए यूज किया जाता है। सो नाउ फाइनली वी आर गोना वॉच नो वे होम। सो अभी चालू होने वाला है, सुपर एक्साइटेड, भूख लग रही है। मुझे तो बहुत तंग कर रही है सर। नहीं मिला, चालू हो गई मूवी देखने के बाद। ये ना ये स्पॉइलर दे देगा। गाइस आई डोंट वांट टू गिव यू एनी स्पॉइलर, सो मैं आपको कुछ नहीं बोलूंगी। इमोशनल है ये वो, मैं बस बताऊंगी अच्छी है बुरी है, एक्सपेक्टेशन से कैसी है। सो आई विल सी यू आफ्टर द मूवी। बाय। इंटरवल में मिलेंगे ना? डिपेंड्स। बाय। ठीक है, इसके व्लॉग में बाद में मिलो, मैं इंटरवल में। डन। बाय गाइस। एंड हु विल नो डाउट गो डाउन इन हिस्ट्री एज द ग्रेटेस्ट सुपरहीरो ऑफ ऑल टाइम। बट दैट्स नॉट ऑल फोक्स। Oh my God, guys, कैसा लगा मूवी? एक्चुअली बताना नहीं चाहते क्योंकि बात बात में काफी चीजें बोल देंगे हम लोग। जो एक्सपेक्ट किया था जाने तो मैं नहीं बोलना चाहती। बहुत मजा आया गाइज। ना हम लोग कैब लेकर घर जाने वाले हैं। कैब बाहर बहुत ठंडी होने वाली है। मैं आप सबको घर जाके मिलती हूँ और बात करेंगे। तो गाइस कल का दिन खत्म हो गया था, मैं घर आके सो गई थी, आज सुबह हो गई है एंड डे टू शुरू होने वाला है। बट डे टू का व्लॉग अलग होगा। सो थैंक यू सो मच फॉर लाइकिंग दिस वीडियो। एंड नहीं किया लाइक तो अभी लाइक करो, सब्सक्राइब करो, बिकॉज और भी वीडियोज बना के लाऊंगी ना आपके लिए। ओके गाइज, बाय, लव यू।